बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। ये आज मैं मसालेदार चाय बना रही हूँ, ठीक है। और इसमें मैंने 1.5 कप पानी डाल दिए। ये मसालों में मेरे पास 2 छोटे छोटे पीस दालचीनी, 4 लौंग, 1 मोटी इलायची, पहाड़ी पुदीना, सौंफ, 4 इलायची, 3-4 काली मिर्चें, ठीक है। जो ये मसालेदार चाय जो होते हैं ना, इसी में बनते हैं। जो होटलों में आप लोग स्पेशल जाके पीते हो, ये बहुत मज़े की चाय बनेगी इंशाल्लाह। मैं खुद तो चाय नहीं पीती हूँ, लेकिन आज हमारे घर में सबके फरमाइश है, कहते ये चाय बनाओ। और ये बदलते हुए मौसम में सबके गले भी ख़राब होते हैं, सब बीमार होते हैं ना, तो इस वजह से ये मैं आज चाय जो है ना स्पेशल आप लोगों के लिए बना रही हूँ। तो पूरी रेसिपी देखो, मेरे साथ रहो। और पहले मैंने ये पानी अच्छी तरह गर्म करना है। ये जब गर्म हो जाए, उबल जाए, उसके बाद हमने बाकी चीज़ें इसमें शामिल करनी है। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी पत्ती, और इसमें मैं डाल रही हूँ इस्लामाबाद चाय। और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ चीनी, 3 चम्मच मैंने इसमें चीनी डालनी है, मोटी वाली चीनी है। और आप अपने टेस्ट के मुताबिक इसमें डाल सकते हो, ठीक है। और अभी मैंने ये जो सारे मसाले थे ना, ये मसाले मैंने इस टोकरी में बंद किए। और ये जो टोकरी है ना, ये मैं इसके बीच में रख रही हूँ, ठीक है। ये अभी ये जो टोकरी है ना, ये मैं इनसे निकाल दूँगी। और मेरे मज़ेदार से चाय जो है ना वो उबल गई है। हमारे घर में सबके गले भी ख़राब है, बीमार है। और ये जो है ना रेसिपी, ये बहुत मज़े की होगी। और ये ज़रूर बनाया करें। ये जब आप बनाएंगे इंशाल्लाह, तो आपको डॉक्टर के पास भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और ये आपको अच्छा भी बहुत लगेगा, ठीक है। इसलिए कि ये बहुत मज़ेदार चाय होते हैं, ठीक है। और ये बहुत अच्छी तरह पकाएंगे। और अभी जो मसालों ने अपना असर छोड़ दिया, ये जो मसाले वाली चाय है, उसके मैं इंशाल्लाह इसका मसाला बना के आप लोगों को दिखाऊंगी कि ये बहुत मज़ेदार इसका मसाला अपने पास रखा करें। और इसकी जब भी जी जाए आप इसकी चाय बना सकते हो। मेरे पास थी लेकिन मैंने ख़त्म कर दी है। तो अभी मैं इसमें डालूँगी दूध। इस चाय को मैं पहले साफ़ करूँगी। ये देखो, ये जो है ना, ये मुझे नहीं चाहिए, इसको मैं साफ़ करूँगी अच्छी तरह। और इसको बिल्कुल आपने कम आंच पे बनाना है कि ये, ताकि ये जो चाय है आपकी ये बहुत मज़े के बने और बहुत ज़ायके वाली बने, ठीक है। सर्दी आने वाली है, तो मैं मज़े के आप लोगों को चाय बनाऊंगी, बना के सिखाऊंगी इंशाल्लाह कि हम आम घर में हम रूटीन में चाय कैसे बनाते हैं, फिर स्पेशल चाय कैसे बनाते हैं, और कहवा कैसे बनाते हैं, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ ये दूध। और इस दूध को भी मैंने इसमें अच्छी तरह पकाना है, ठीक है। ये चाय बिल्कुल तैयार हो गई है। ये कम आंच पे मैंने रखी हुई है। पकते पकते माशाल्लाह इतने ज़बरदस्त चाय तैयार हो गई है। और अभी मैंने इसके चूल्हे को बंद करना है। और ये मज़ेदार से चाय जिसने पीने, और वो फटोफट कमेंट्स करें और मुझे ज़रूर बताएं। जिसका गला ख़राब है, जिसको खांसी है, तो मुझे ज़रूर बताएं। जिसने पीना है ना, तो ये ज़रूर बनाएं और मुझे अच्छे कमेंट्स करें। मेरी वीडियो को लाइक शेयर करें। और ऐसे मज़ेदार रोज़ आप अच्छी रेसिपी देखें, ठीक है।